चलो देखते हैं दोस्तों, कौन से देश का लाइटर इस लॉलीपॉप को पूरा जला पाता है। सबसे पहले बारी आती है ऑस्ट्रेलिया के लाइटर की। ये क्या दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया का लाइटर तो लॉलीपॉप को थोड़ा ही जला पाया। चलो कोई बात नहीं। अब बारी आती है चीन के लाइटर की। ये क्या दोस्तों, चीन का लाइटर भी लॉलीपॉप को थोड़ा ही जला पाया। चलो कोई बात नहीं। अब बारी आती है अपने प्यारे इंडिया के लाइटर की। लेकिन वह देखने से पहले दोस्तों, आप लड़कियों को तो खूब भर भर के लाइक करते हो। चलो आज देखते हैं अपने प्यारे इंडिया आर्मी के लिए कौन कौन इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में आई लव माई इंडिया लिखता है। और हाँ, अगर आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रीमिक्स में क्लिक करके यूज दिस साउंड पे क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा मैजिक होगा, आखिर में इंडिया का लाइटर तो लॉलीपॉप को पूरा ही जला देता है।